अरे बच्चों देखो, ये तो हमारा डम्पर ट्रक है। देखो देखो बच्चों, कितना बड़ा डम्पर ट्रक है। और ये क्या, ये तो जंगल का राजा शेर है। और ये इस डम्पर ट्रक को लेकर आज कहाँ जा रहा है। देखो देखो बच्चों, शेर तो डम्पर ट्रक चला रहा है। चलो चलो बच्चों, हम भी शेर के साथ चलेंगे और देखेंगे जंगल का राजा शेर डम्पर ट्रक को आज कहाँ लेकर जाएगा। चलो चलो बच्चों, चलते हैं। ये देखो, शेर तो बड़ा अच्छा डम्पर ट्रक चला रहा है। ये क्या, ये तो जिराफ है। और ये हमारा लियोपर्ड, ये हमारा रेनो, ये तो मोंकी है। और ये हिप्पो, ये तो डियर है बच्चों। ये रेनो है, एक और रेनो। यहाँ तो टाइगर भी है। ये तो एलिफेंट है। और ये हमारी काऊ, एक और एलिफेंट, टाइगर, शिप। यहाँ पर तो इतने सारे जानवर हैं। ये जानवर जंगल से बाहर आ गए हैं और इस छोटी सी सड़क पे चल रहे हैं। ये जानवर इस खाई में ना गिर जाएं, इसीलिए जंगल का राजा शेर अपने सभी जानवरों की मदद कर रहा है। चलो चलो, सबसे पहले जिराफ को बिठाएंगे डम्पर ट्रक में। और अब डम्पर ट्रक आगे लेकर चलते हैं। और अब अपने डम्पर ट्रक में लियोपर्ड को बिठा लेते हैं। चलो चलो, तुम भी डम्पर ट्रक में आ जाओ। अब हम आगे चलेंगे। चलो चलो, ये है हमारा रेनो, इसे भी डम्पर ट्रक में बिठा लेते हैं। अब हम आगे चलते हैं। देखो देखो बच्चों, हमारा जंगल का राजा शेर तो अपने साथियों की मदद करने आया है। चलो, अपनी मोंकी को भी डम्पर ट्रक में बिठा लिया है। अब हमें आगे चलना होगा। चलो चलो, ये है हमारा रेनो, इसको भी हमने डम्पर ट्रक में बिठा लिया है। चलो चलो शेर, अब तुम आगे चलो। देखो बच्चों देखो, जंगल का राजा शेर तो अपनी ड्यूटी को पूरी कर रहा है, क्योंकि ये जंगल का राजा है, इसीलिए अपने सभी साथियों की मदद कर रहा है। चलो चलो, आगे चलो। और यहाँ पर तो एक और रेनो है। चलो, इसे भी डम्पर ट्रक में बिठा लेते हैं। चलो चलो, आगे चलते हैं। एक और रेनो को भी बिठा लेते हैं। और ये है हमारा टाइगर, टाइगर को भी हमने डम्पर ट्रक में बिठा लिया है। ये है एलिफेंट, एलिफेंट को भी डम्पर ट्रक में बिठा लिया है। चलो चलो, अब डम्पर ट्रक को आगे ले चलते हैं। चलो चलो, ये तो हमारी काऊ है, काऊ यानी कि गाय, और हमने इसको भी डम्पर ट्रक में बिठा लिया। अब हम आगे चलेंगे। ये देखो बच्चों, कितना छोटा सा हाथी का बच्चा है, और इसको भी हमने अपने डम्पर ट्रक में बिठा लिया। यहाँ तो एक और टाइगर है। चलो, इसे भी डम्पर ट्रक में बिठा लेते हैं। देखो बच्चों देखो, कितना अच्छा शेर है, डम्पर ट्रक को चला भी रहा है और अपने सभी साथियों की मदद भी कर रहा है। चलो चलो, अब आगे चलें। ये देखो, ये तो शिप है, शिप को भी हमने बिठा लिया है। चलो चलो, अब आगे चलते हैं। और ये क्या, ये तो बच्चों इतनी सुंदर सुंदर चिड़िया है। देखो देखो बच्चों, कितनी प्यारी चिड़िया है। इन चिड़िया ने तो अपने अंडे भी दे रखे हैं। अब हम क्या करें, हमें तो अपने डम्पर ट्रक में इन चिड़िया को भी बिठाना पड़ेगा। पर ओ नो, हमारे तो डम्पर ट्रक में जगह ही नहीं है। अब हम क्या करें, हम अपनी चिड़ियाओं को कैसे लेके जाएंगे, हमें इनके लिए कुछ करना होगा। चलो चलो, अब हम आगे चलते हैं, देखते हैं हमारे पास आगे क्या है जिससे हम अपनी चिड़ियाओं की मदद कर सके। ये देखो बच्चों, ये तो आइसर ट्रैक्टर है, और इस ट्रैक्टर को तो हाथी चला रहा है। चलो चलो, इस ट्रैक्टर में अपनी चिड़ियाओं को बिठा लेते हैं। चलो चलो चिड़िया रानी, तुम इस ट्रैक्टर में आ जाओ। ये देखो बच्चों, हमने इन चिड़ियाओं को इस ट्रैक्टर में बिठा लिया है। अब हाथी अपनी चिड़ियाओं को लेकर जा रहा है। चलो चलो हाथी, अपनी चिड़ियाओं को लेकर चलो। ब्रेक मारो, ब्रेक ब्रेक। देखो बच्चों, हाथी तो चिड़ियाओं को ले आया। अब है शेर की बारी। शेर अपने सभी दोस्तों को लेकर जा रहा है। चलो चलो शेर, तुम भी आगे चलो। ये देखो बच्चों, शेर तो बहुत अच्छा डम्पर ट्रक चला रहा है और सारे जानवर बहुत खुश हो रहे हैं आज डम्पर ट्रक की सवारी करके। चलो चलो, ब्रेक लगा दो, ब्रेक। ये देखो बच्चों, शेर ने अपने सभी साथियों की मदद की और हाथी ने चिड़ियाओं की मदद की। तो जल्दी से बच्चों क्या करेंगे, वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और बाय बाय प्यारे बच्चों।